वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बबलू टेक। बबलू टेक में आप सभी का स्वागत है। वीडियो की ओर बढ़ने से पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई भी नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए पता चल जाए। चलिए दोस्तों, वीडियो की ओर बढ़ते हैं। नॉट वर्सेस सॉम होने वाले वनडे में अपने बेस्ट 11 प्लेयर को सिलेक्ट करते हैं। विकेट कीपर के रूप में मैंने क्रिस रेड को लिया है। बैट्समैन मेरे चांस हैं डियन एलगर, पीटर ट्रेगो, रिकी विशल्स और एडम हॉर्स। ऑलराउंडर मेरे दो हैं रिलोफ वेंडी मॉर्वे, जिमी एलन बाय। बॉलर मेरे चार हैं क्रैग ओवरटन, जेम्स पैटिसन, स्टुअर्ट बोर्ड, जेमी ओवरटन। देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह का टीम तैयार हो चुका है। चलिए दोस्तों, कप्तान और वाइस कप्तान की ओर बढ़ते हैं। कप्तान मैंने रिलॉफ वेंडी मार्वे को लिया है और वाइस कप्तान डियर एलगर को। प्लीज़ दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर करना तो ना ही भूलें। इसी के साथ दोस्तों, मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। बने रहिए बबलू टेक के साथ। धन्यवाद।